तो हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दिलीप है। मेरे ऑलवेज टेक्निकल चैनल पर आपका स्वागत है। देख सकते हो ये हमारी एम्पलीफायर है और फ्रेंड्स ये इसी प्रकार से आई हुई है हमारे पास और यानी कि पूरी डेड कंडीशन में है। सर फ्रेंड्स इसमें क्या होता है, सप्लाई वगैरह आ रही है, लेकिन फ्रेंड्स क्या है, इसका ऑडियो है जो वो नहीं बोल रहा है। जैसे कि फ्रेंड्स एफएम होता है और ब्लूटूथ होता है, ये नहीं बोल रहा है फ्रेंड्स, और इसमें सप्लाई आ रही है। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम यही चेक करेंगे कि फ्रेंड्स इसमें क्या दिक्कत है और इसमें ऑडियो क्यों नहीं आ रहा है। तो आज इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं फ्रेंड्स, यानी कि जो साउंड होता है फ्रेंड्स वो क्यों नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए, साउंड आने की 3 वजह होती हैं फ्रेंड्स। 3 वजह में से फ्रेंड्स साउंड यानी कि या तो फ्रेंड्स आपकी आसी ख़राब होती है, नंबर 1 वजह होती है फ्रेंड्स, या तो आपकी ब्लूटूथ ख़राब होती है दूसरी वजह फ्रेंड्स, और तीसरी वजह फ्रेंड्स क्या होता है, यानी कि जो वॉल्यूम है ये फ्रेंड्स आप देख सकते हो, ये वॉल्यूम लगी हुई है हमारी, ये कहीं ना कहीं शॉर्ट होती है। ओके, तो इनकी यानी कि 3 वजह होती है फ्रेंड्स आवाज़ ना आने की। तो चलिए चेक करते हैं फ्रेंड्स इसमें क्या दिक्कत है। इसको चेक करने के लिए फ्रेंड्स हमारे पास देखिए ये है हमारा यानी कि बोर्ड, जिसमें हमारा यानी कि 220 सप्लाई आ रहा है। तो उसमें हम फ्रेंड्स इस वायर को जोड़ देते हैं जो हमारे एम्पलीफायर से निकले हुए हैं और देखते हैं फ्रेंड्स इसमें। तो फ्रेंड्स हमने यानी कि सप्लाई दे दी है, देख सकते हो इस तरीके से, और आप देख सकते हो यानी कि हमने इस तरीके से इसकी प्लेट को फ्रेंड्स खोल लिया है और इसमें सप्लाई दे दी है। अब फ्रेंड्स चेक ये करना है हमें कि इसमें जो है यानी कि हमारा इसमें क्या ख़राब है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जब हमने इसको खोल के देखा फ्रेंड्स तो कुछ भी इसमें हमें यानी कि ऐसा ख़राब नहीं देखा फ्रेंड्स। इसके यानी कि टाँके यानी कि साउंड का है, ये टूटा हुआ है। और फ्रेंड्स इसमें दिखाते हैं आपको और इसमें क्या दिक्कत है। तो फ्रेंड्स ये चेक तो जब ही चलेगा जब इसमें हम फ्रेंड्स सप्लाई देंगे। चलिए फ्रेंड्स इसमें सप्लाई हम दे देते हैं फ्रेंड्स। अभी हमारा ये निकल गया था, इसमें प्लग वगैरह नहीं लगा हुआ था, तो फ्रेंड्स इसका हमारा ये वायर खिंच गया है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स इसमें हमने सप्लाई को दे दिया है और आप देख सकते हो इस तरीके से इसमें सप्लाई भी फ्रेंड्स आ चुकी है और आपको दिख रही होगी सप्लाई भी फ्रेंड्स इसमें आ चुकी है। लेकिन फ्रेंड्स क्या है कि इसमें ऑडियो नहीं आता है। चलिए हम आपको साउंड लगा के चेक करा देते हैं। तो हम आपको एक साउंड लेके चेक करा देते हैं फ्रेंड्स। देख सकते हो ये हमारा यानी कि साउंड है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, थोड़ा हम आपको दिखा देते हैं। ये हमारा साउंड है फ्रेंड्स, और यहाँ पे थोड़ा कैमरा हमारा यानी कि नहीं दिखा पाएगा आपको साउंड का, यानी कि इसमें लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स कोई दिक्कत नहीं है, हम साउंड के वायर को लगा के देख लेंगे यहाँ से। इसको साउंड को इस बगल में रख देते हैं इस तरीके से, और साउंड के फ्रेंड्स ये वायर हैं इसको हम इसमें लगाते हैं। चलिए इसमें यानी कि आसी की दिक्कत है, क्या दिक्कत है फ्रेंड्स देख सकते हो। इसका यानी कि एक खिंचा हुआ है ये वाला, यानी कि जो हमारा साउंड का तार है आसी से आया हुआ है। तो फ्रेंड्स इसको पहले हम जोड़ देते हैं इसमें, और चलिए तो फ्रेंड्स इसमें इसको जोड़ दिया है और इसमें लगाएंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स इसमें यानी कि वॉल्यूम पे हम फ्रेंड्स यानी कि हाथ को रखते हैं तो इसमें यानी कि इस तरीके से आवाज़ आती है। लेकिन फ्रेंड्स क्या होता है इसमें यानी कि हमारा ब्लूटूथ मोड वगैरह कुछ भी नहीं कहता। तो फ्रेंड्स इसमें यही दिक्कत है, हमने पहले चेक कर लिया है और अभी भी आपको हमने लाइव चेक करा दिया है। देख सकते हो इस तरीके से इसमें दिक्कत है। तो फ्रेंड्स ये क्या फॉल्ट होता है कि इसमें फ्रेंड्स क्यों नहीं हमारा यानी कि ब्लूटूथ बोल रहा है फ्रेंड्स, क्या दिक्कत हो सकती है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स इसका यानी कि ये वायर है जो हम एक बार और आपको चेक करके दिखा देते हैं। इस पे देख सकते हो तो फ्रेंड्स हो गए, ये हमारी आसी है जो बिल्कुल सही है और इसमें आसी की कोई दिक्कत नहीं है। चलिए साउंड को हम थोड़ा माइक खिसका देते हैं थोड़ा पीछे, और फ्रेंड्स इसमें क्या दिक्कत है वो हम आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको पहले हम एक और चीज़ करके दिखा देते हैं। अगर आप कहोगे कि सर आपने इसको तो ऑन नहीं किया, आप कैसे कर सकते हो कि ये इसका यानी कि ये बिल्कुल डेड है। तो देख सकते हो इसमें हमने लगा लिया है और आपको दिखा देते हैं फ्रेंड्स इस तरीके से। तो इसका वायर निकल गया है यहाँ से। ओके, तो फ्रेंड्स आपको हम चेक करा के दिखा देते हैं, देख सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पे तो फ्रेंड्स यानी कि वॉल्यूम बिल्कुल सही है और ये हमारा ऑन ऑफ का यानी कि जो ब्लूटूथ का होता है ये वाला ये सुई है। तो फ्रेंड्स इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये है जो हमारा डायरेक्ट ही आईसी से जुड़ी हुई है। देखिए ये है जो हमारा ब्लूटूथ से निकल के आया है
यानी कि लेफ्ट राइट फ्रेंड्स होता है जो इससे जुड़ा हुआ है, यानी कि 2 तार यहाँ पे सोल्डिंग है फ्रेंड्स। इस तरीके से आपको थोड़ा जूम करके दिखा देते हैं। जैसा तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे दोनों यानी कि तार भी जॉइंट है। यहाँ से आप यानी कि ये हमारा है जो सॉकेट किस लिए लगाया गया है वो हम आपको दिखा देते हैं फ्रेंड्स। देख सकते हो ये जो सॉकेट है, जब फ्रेंड्स आप टीवी वगैरह में लगाती हो साउंड के लिए, तो फ्रेंड्स ये उसके लिए यानी कि ये लगाया गया है। जब टीवी में आपका यानी कि टीवी का साउंड इससे जुड़ जाए एम्पली से, तो इसके लिए इसको लगाया गया है फ्रेंड्स। तो यानी कि ये रखनी से टीवी के लिए लगी हुई है। जब आप किसी भी एम्पलीफायर को टीवी से या किसी भी कनेक्ट करते हो रेडियो से, तो फ्रेंड्स ये चटकनी उसमें काम करती है, लेकिन इसका यानी कि ऑडियो से कोई संबंध नहीं है। और आपको दिखा देते हैं फ्रेंड्स, इसमें यानी कि सप्लाई तो आ रही है फ्रेंड्स, लेकिन ऑडियो नहीं आ रहा। चलिए इसको हम सप्लाई से निकाल लेते हैं और आपको इनका यानी कि जो ब्लूटूथ का फ्रेंड्स इसको निकाल के देखते हैं कि इसमें क्या दिक्कत है। तो फ्रेंड्स इस ब्लूटूथ को निकाल दिया इस तरीके से, देख सकते हो हमने। और आपको दिखा देते हैं फ्रेंड्स कि इसके जो वायर हैं जुड़े हुए हैं या नहीं जुड़े हुए हैं। देख सकते हो फ्रेंड्स ये वाला है जो ब्लूटूथ को थोड़ा साइड में रख देते हैं, और देख सकते हो ये वाला वायर है जो हम पकड़े हुए हैं। आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे भी हमारे परफेक्ट यानी कि जुड़े हुए हैं, आपको यहाँ से दिख रहा होगा। तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स हमारे परफेक्ट जुड़े हुए हैं वायर, आपको यहाँ से देख लीजिएगा। ये है एक लाल वाला ये है और येलो वाला ये है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे परफेक्ट यानी कि वायर जुड़े हुए हैं। तो तब भी फ्रेंड्स यानी कि डायरेक्ट है ये हमारा पूरा सिस्टम। तब भी इसमें क्या है कि फ्रेंड्स ब्लूटूथ मोड नहीं कह रहा, और इसकी जो वायर्स वगैरह हैं बिल्कुल सही है। ओके फ्रेंड्स, और इसमें सप्लाई भी बिल्कुल सही आ रही है। अब क्या दिक्कत हो सकती है, अब हम इसको देखते हैं। ये हमारी ब्लूटूथ है फ्रेंड्स, इस तरीके देख सकते हो काफ़ी धूल वगैरह इसमें जम गई है। और आप इसके पीछे देख लीजिएगा इस तरीके से कुछ यानी कि इसमें कार्बन वगैरह लगा हुआ है, देख सकते हो आप। आपको थोड़ा इस तरीके से नीचे कर लेते हैं और थोड़ा जूम करते हैं और दिखाते हैं आपको। इस तरीके से देख सकते हो आप। तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा काफ़ी इसमें है जो यानी कि मेल वगैरह यानी कि बहुत सारा कार्बन लगा हुआ है, आप यहाँ से देख सकते हो आईसी में। तो फ्रेंड्स ये ब्लूटूथ है जो पूरी ही डेड हो चुकी है, कहीं कहीं पे फ्रेंड्स इसके पेंट भी उखड़ चुके हैं। तो ये है जो कोई भी काम की नहीं है। आपको थोड़ा और पास में लाकर दिखा देते हैं, ये देख सकते हो आप इस तरीके से कैमरे से। तो फ्रेंड्स आपको साफ ही दिखा रहा होगा। तो आपको इस तरीके से है जो ब्लूटूथ ये फ्रेंड्स, इसको हम दूसरा डालेंगे, नया ब्लूटूथ को डालेंगे, फिर देखेंगे फ्रेंड्स कि इसमें क्या है। तो चलिए फ्रेंड्स हमारे पास है जो एक ये ब्लूटूथ है ये वाली, तो फ्रेंड्स हमारी यानी कि न्यू ब्लूटूथ है, लेकिन फ्रेंड्स उसका ये ऊपर का कैप होता है ये नहीं है फ्रेंड्स। ये हमारी यानी कि न्यू ब्लूटूथ है। आप इसमें देख सकते हो कार्बन वगैरह आपको कहीं पे भी शो नहीं होगा। आप यहाँ से देख सकते हो कहीं पे आपको यानी कि कार्बन वगैरह शो नहीं होगा इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये इस तरीके से हमारी न्यू है, और इसको आज हम फिट करेंगे। थोड़ी ये रखी हुई है फ्रेंड्स, तो इसमें काफ़ी यानी कि धूल वगैरह लग चुकी है, इस तरीके से देख सकते हो आप। तो इसको फ्रेंड्स साफ़ कर लीजिएगा, अगर फ्रेंड्स नहीं करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स, साफ भी नहीं कीजिएगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ओके तो फ्रेंड्स कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब हम इसमें ये ब्लूटूथ को फिट करते हैं और देखते हैं फ्रेंड्स कि इसमें जो है ब्लूटूथ की सप्लाई है जो ब्लूटूथ मोड है फ्रेंड्स वो आता है या नहीं आता है। तो इसमें हम इस ब्लूटूथ को फिट करेंगे। तो पहले फ्रेंड्स हम इसको चेक करेंगे कि फ्रेंड्स ये है जो ब्लूटूथ हमारे इसमें वर्क करती है या नहीं करती है। चलिए इसे हम चेक करते हैं, लगा लेते हैं इसमें, यानी कि जो हमारा सप्लाई लाइन होता है। देखिए ये वाला प्लेस है, ये ग्राउंड है। तो बिल्कुल इसी तरीके से इसको कनेक्टर को लगाएंगे और इस तरीके से देख सकते हो ये हमारा इस तरीके से यानी कि आपको लेफ़्ट साइड और ग्राउंड में लगाना है। ओके देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा एंटीना है, और ये हमारे इस साइड बीच का ग्राउंड है ये वाला, और ये लेफ़्ट और राइट है। ओके तो इसको किस तरीके से लगाएंगे वो हम आपको बता देते हैं। इस तरीके से इसको फिट करेंगे। ओके देखिए ये एंटीना का जो हमारा वायर है वो छूट जाएगा, इस तरीके से इसको लगाएंगे। अब फ्रेंड्स इसमें सप्लाई दे के देखेंगे कि ये है जो ब्लूटूथ हमारी इसमें बोलती है नहीं बोलती है, तो इसमें और कोई दिक्कत है फ्रेंड्स तो वो भी हम सॉल्व करेंगे। तो पहले इसको हमने इसमें लगा लिया और इसमें सप्लाई दे के देखते हैं फ्रेंड्स। ओके
तो फ्रेंड्स हम इसमें यानी कि हमने इसको जोड़ दिया है, देख सकते हो आप। यानी कि इसमें लाइट हम आपको दिखा देते हैं कि इसमें जो लाइट है वो आई है या नहीं। और साउंड के तार भी फ्रेंड्स हम कनेक्ट करके देखते हैं फ्रेंड्स। इसमें देख सकते हो इसमें सप्लाई आ चुकी है और हमारे एक साउंड का तार जुड़ा हुआ है और एक निकला हुआ है। तो चलिए इसको हम जोड़ते हैं और देखते हैं कि इसमें यानी कि जो ब्लूटूथ कहता है या नहीं कहता है ये वाला, यानी कि जो हमने ये नई ब्लूटूथ से लगाया है फ्रेंड्स, ये इसमें आती है आवाज़ या नहीं। तो चलिए इसको यहाँ से हम यानी कि मोड बोलते हैं, इसका मोड होता है जो। तो फ्रेंड्स FM मोड को लगा दिया है। आप देखिए कि इसमें अभी भी है जो, अभी भी फ्रेंड्स इसमें है जो यानी कि हमारा वायर निकला हुआ है, ये वाला देख सकते हो। तो फ्रेंड्स ये वाला वायर निकला हुआ और ब्लूटूथ को लगाया है जो हमने, तो बिल्कुल सही से वर्क कर रहा है। चलिए जो वायर हमारे निकला हुआ है इसको हम सोल्डरिंग कर देते हैं अच्छी तरीके से। तो फ्रेंड्स वो भी सोल्डरिंग करेंगे जो हमारी यानी कि इसके तार टूटे हुए हैं, इसके आगे है, वो भी हम आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स इस ब्लूटूथ को पहले हम निकाल देते हैं और निकाल के फ्रेंड्स इसके जो वायर टूटे हुए हैं उन पर सोल्डरिंग करते हैं। आपको हम दिखा देते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको एम्पलीफायर की जो वायरिंग है अगर समझ में नहीं आती है फ्रेंड्स, तो वो हमने एक और वीडियो बनाया है फ्रेंड्स, बिल्कुल यानी कि जो बोर्ड होता है एम्पलीफायर का ये वाला फ्रेंड्स, इसकी पूरी हमने A to Z वायरिंग की है फ्रेंड्स। और आप यानी कि वो वीडियो को देखकर आप यानी कि सीख सकते हो किस प्रकार से यानी कि एम्पलीफायर की चौरचर साहसी की जो वायरिंग होती है फ्रेंड्स किस प्रकार से की जाती है। तो फ्रेंड्स हमने बिल्कुल उसमें नया ही प्रोजेक्ट लगाया है, नया पूरा मदरबोर्ड और फ्रेंड्स नया ट्रांसफार्मर सब लगाया है नया फ्रेंड्स। तो आप उस वीडियो को देख के यानी कि अगर आप हमारे नए व्यूअर हो तो वहाँ से आप देख के फ्रेंड्स यानी कि समझ सकते हो कि यानी कि जो वायरिंग होती है एम्पलीफायर की किस तरीके से होती है। तो वो भी हमने फ्रेंड्स समझाए हैं अपने वीडियो में। तो वो फ्रेंड्स हमारा वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएगा और आप वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। अगर फ्रेंड्स आपका यानी कि बूफर वगैरह भी ख़राब है तो वो भी हमने वीडियो बनाया हुआ है कि आप यानी कि बूफर किस प्रकार से रिपेयर करो। तो फ्रेंड्स यानी कि बूफर के ऊपर भी हमने अच्छा एक वीडियो बनाया हुआ है और आप वहाँ पे भी जाकर यानी कि चेक कर सकते हो कि फ्रेंड्स जो आपका यानी कि बूफर है वो किस प्रकार से रिपेयर करें। तो फ्रेंड्स एक नया बूफर हमने यानी कि नया वायरिंग की है फ्रेंड्स बूफर की, वो भी हमने बनाया है कि आप यानी कि नया यानी कि किस तरीके से वायरिंग करो। अगर आप प्रोजेक्ट लाते हो तो किस तरीके से लगाओ फ्रेंड्स वायरिंग करो। तो उसके ऊपर भी हमने एक फ्रेंड्स नया वीडियो बनाया है, आप जाके हमारे चैनल पे देख सकते हो। तो फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरीके से यानी इसको हम गर्म कर लेते हैं और इसकी सोल्डरिंग कर देते हैं फ्रेंड्स। थोड़ा इसमें हमारा यानी कार्बन लगा हुआ है, हम इसका कार्बन को निकाल देंगे। तो फ्रेंड्स यानी कि जो हमारी सोल्डरिंग है इसमें थोड़ा कार्बन लग गया है, तो इसका कार्बन निकालने के लिए फ्रेंड्स थोड़ा हम इस तरीके से इसका कार्बन को निकाल देते हैं फ्रेंड्स। देखिए तो फ्रेंड्स कार्बन हमने इसका निकाल दिया है। अब इसमें हम सोल्डरिंग जो हमारे यानी कि वायर निकले हुए हैं फ्रेंड्स उसकी सोल्डरिंग कर देते हैं। फ्रेंड्स आपको हम बिल्कुल रियल वीडियो दिखाते हैं फ्रेंड्स क्या दिक्कत है क्या नहीं। तो देखिए अगर आप यानी कि रियलिटी में फ्रेंड्स सीखना चाहती हो तो हम रियलिटी में फ्रेंड्स पूरा फुल वीडियो बनाते हैं आपके आंखों के सामने और आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप काम करो और यानी कि आपसे जो भी कोई भी मिस्टेक हो फ्रेंड्स हो ना जाए। तो इसलिए फ्रेंड्स हम आपको रियल ही वीडियो बना के दिखाते हैं। तो आपको रियल ही फ्रेंड्स ये चल रहा है, इसमें कोई भी फ्रेंड्स फ्रॉड बनी नहीं है। वही एम्पलीफायर है फ्रेंड्स जो हमने पहले फ्रेंड्स थी, इसमें यानी कि आपको ऐसा नहीं बताया जाएगा फ्रेंड्स कि जो आपकी एम्पलीफायर है वो यानी कि बल दिया जाए या फ्रेंड्स फ्रॉड बना कर वीडियो बना दिया जाए। ये सब हम नहीं करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ऐसा करने में फ्रेंड्स क्या होता है सिर्फ आप लाइक और सब्सक्राइब ही फ्रेंड्स कमा सकते हो। लेकिन क्या है फ्रेंड्स जो आपको यानी कि वीडियो अगर आप करोगे प्रोजेक्ट बनाओगे अगर वो आपका काम नहीं करेगा तो फ्रेंड्स आपको भी अच्छा नहीं लगेगा और लाइक कर दोगे फ्रेंड्स और वो आप जो लाइक है फ्रेंड्स जो आपने सब्सक्राइब लाइक किया है वो भी आप फ्रेंड्स यानी कि उससे हट जाओगे और उसका वीडियो भी नहीं देखोगे। इसलिए फ्रेंड्स हम वो काम नहीं करते हैं कि यानी कि व्यूअर बढ़ाने के लिए और सब्सक्राइब बढ़ाने के लिए फ्रेंड्स ये सब करें, तो वो हम काम नहीं करते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स इसमें सिर्फ यही कमी थी कि जो है इसमें ऑडियो नहीं आ रहा था, तो फ्रेंड्स हमने
आपको बता दिया है कि आपको पहले 3 स्टेप देखना है। तीनों स्टेप आपको फ्रेंड्स अच्छे तरीके से गौर करके देखना है। देख सकते हो यहाँ पे हम आपको यानी कि साउंड की तार भी बता देते हैं। इस तरीके थोड़ा इस तरीके से कर लेते हैं और अब आपको जूम भी करा के दिखा देते हैं। थोड़ा फ्रेंड्स हमारा जो मोबाइल है वो गिर चुका था, चलिए अब रख दिए हमने। अब थोड़ा इस तरीके से करके दिखा देते हैं आपको। देख सकते हो फ्रेंड्स ये हमारी प्लेट है और यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ से है जो यहाँ से 1 2 3 4 5 यानी कि आपको 5वें पॉइंट पे फ्रेंड्स इसका ये जोड़ना है। आप यहाँ से भी देख सकते हो फ्रेंड्स इसका थोड़ा ये प्लेट है जो मुड़ नहीं रहा है, तो इस तरीके से हम आपको इस तरीके से ही दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स ये वाला देख सकते हो यहाँ पे ये वाला कनेक्ट है 1 2 3 4 5 पे। तो फ्रेंड्स ये वाला भी हमारा 5 पे कनेक्ट होगा 1 2 3 4 5। ओके फ्रेंड्स यहाँ पे तो चलिए इसे हम यहाँ पे सोल्डिंग कर देते हैं। ये हमारा स्पीकर का वायर है फ्रेंड्स जो हमारा यहाँ से निकला हुआ था, तो इसको भी सोल्डिंग कर देते हैं फ्रेंड्स। चलिए अच्छी तरीके से इस तरीके से हमने इसको भी सोल्डिंग कर दिया है। और फ्रेंड्स आपको और भी वायर को देख लेना है कि जो मदरबोर्ड से वायर है वो टूटी तो नहीं है या निकले तो नहीं है। तो फ्रेंड्स ऐसे के जो वायर हैं एक भी नहीं टूटे हुए हैं, हमने अच्छी तरीके से देख लिया है। थोड़ा हम जूम कम कर देते हैं और आपको दिखाते हैं इस तरीके से। ओके तो ये बिल्कुल हमारा ठीक हो चुका है। और फ्रेंड्स ये है जो स्पीकर का वायर है इसको भी हम सोल्डिंग कर देते हैं जो हमारा यानी कि यहाँ पे सोल्ड था फ्रेंड्स। चलिए हम आपको बताते हैं जो फ्रेंड्स स्पीकर के यानी कनेक्टर होता है वहाँ पे हमारा ये वायर है सोल्ड था, तो वहाँ से हमारा वायर है जो निकल गया है। तो चलिए वहीं पे हम इसको सोल्ड कर देते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें पेस्ट लगा के थोड़ा सा इसको सोल्ड इस तरीके से कर दो तो फ्रेंड्स मजबूती आ जाती है। देख सकते हो ये हमारा सोल्डिंग हो चुका है। अब फ्रेंड्स इसको हम बारीकी तरीके से इसे जो हमारे नट यानी कि इसके निकले हुए हैं इसको हम फ्रेंड्स यानी कि कस देते हैं। चलिए को फिट कर दिया है और फिट करने के बाद फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरीके से हमारी पूरी है जो फिट हो चुकी है। इसका जो ऊपर का कैप है उसे भी हम लगा देते हैं। चलिए पहले तो हम आपको चेक करा देते हैं फ्रेंड्स कि इसमें जो सप्लाई है वो यानी कि आ रही है या नहीं आ रही है। तो हम इसे लाइट में जोड़ते हैं और आपको दिखाते हैं, वो भी चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स पहले हम यहाँ से इसकी जो ब्लूटूथ का यानी कि ये वॉल्यूम होते हैं फ्रेंड्स हमारा जो ब्लूटूथ से खुला हुआ है आवाज़ का नहीं, तो इसे देख लेते हैं। चलिए यहाँ से हम इसकी जो आवाज़ है उसको बढ़ाते हैं। तो चलिए इसको हम पूरा 50 कर देते हैं फ्रेंड्स। तो 50 पे कर दिया। अब देखते हैं फ्रेंड्स कि इसमें जो यानी कि सप्लाई की लाइन है फ्रेंड्स सही से आ रही है या नहीं, देखते हैं। देखिए FM की अब इसकी जो आवाज़ है फ्रेंड्स ये ऊपर आ रही है। इसका मोड बदलते देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से ऊपर उठा लीजिए। तो फ्रेंड्स इसकी आवाज़ है बिल्कुल यानी कि सही से आ रही है। ओके इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसकी ब्लूटूथ से आवाज़ थी जो धीमी थी फ्रेंड्स, तो अब इसकी प्रॉपर आवाज़ आने लगी है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।